ओके। P3 क्लॉक सेटिंग 12:24, इंडियन डिश, कैफेटेरिया, टिक्का, हेल्दी कुक का मेन्यू, किड्स न्यूट्रिशन, वेजीज। ओके। ये माइक्रोवेव 600 वाट 10 सेकेंड, ग्रिल 10 सेकेंड 1 मिनट 10 मिनट, कन्वेक्शन 10 मिनट। ओके। ग्रिल माइक्रो 10 मिनट 1 मिनट 10 सेकेंड। ओके। और डिफ्रॉस्ट प्लस माइनस जीता। ओके। ये 30 सेकेंड वाला भी। ओके।